अस्सलाम वालेकुम जी। मैं मोहम्मद मुनीर, आप देख रहे हैं फिक्स प्लम्बिंग वर्ल्ड। टैंकी भरते हैं, ओवर एंड टैंक भरते हैं तो वो खाली हो जाता है। तो इसकी मेन वजह ये होती है कि यहाँ जो चेक वाल लगा होता है ये ख़राब हो सकता है। ये वाला चेक वाल ख़राब हो जाता है तो सारा पानी टैंकी का जो है वो बाहर मेन सप्लाई में चला जाता है। तो आपको लगता है कि कहीं कोई लीकेज हो गई है या पाइप फट गया, लेकिन अक्सर ये चेक वाल जो रहते हैं ये ख़राब हो जाता है। तो आप इसको चेंज कर लें तो आपका मसला हल हो जाएगा।